ये सब क्या हो रहा है सरारे? नाइट गेम्स ने हमें चकमा कैसे दे दिया? उसे रोकने के लिए अब और ताकत लगानी पड़ेगी। क्या बैरियर क्रॉस तैयार है? लेकिन बैरियर में कवर किया है, एक जिन चोरे की भी उसे पार नहीं कर सकता, तो आप बिल्कुल फिक्र मत कीजिए। वो नारुतो है और वो आ रहा है। बच्चों, अब बैरियर कॉप्स दिखाएगा सबको अपनी ताकत। हेडक्वार्टर्स तक अब हमारा बस एक ही पैगाम जाएगा, मिशन पूरा हुआ। क्या तुम समझ गए? वो क्या था? यानी एक गेम्स भी यहाँ आ गया। अरे ये क्या?